तो फाइनली गाइस हमारे गेम में ट्रैक्टर ऐड हो चुका है। तो मैं आपको अभी ट्रैक्टर का चीट कोड बताऊँ उससे पहले आप वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ट्रैक्टर का चीट कोड है 5643। आप देख सकते हैं हमारे गेम में 5643 डालते साथ ट्रैक्टर स्पॉन हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए।